خواتین حضرات خوش آمدید آداب گڈ مارننگ آپ سب کا آج پروگرام سلام جے کے نہیں بلکہ الیکشن 2019 کا خصوصی ٹرانسمیشن لے کر آپ کا میزبان اشفا گوہر حاضر خدمت ہے جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ جب سے الیکشن کا بگل بجا ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے نوٹیفیکیشن جاری ہوئی ہے ہماری کوشش رہی ہے کہ ہر ایک مرحلے پر آپ کو اپ ڈیٹ کرے کس ریاست میں کس طریقے کا چناوی دنگل چل رہا ہے لیڈروں کے کیا کچھ بیانات ہیں اور ان بیانات کے بعد جب لوگ ای وی ایمز تک پہنچے یعنی پولنگ اسٹیشنز تک پہنچے انہوں نے جب ووٹ کاسٹ کیا تو اس کے بعد ان کے چہرے کی رونق اور ان کے دل اور ان کے باڈی لینگویج کے اندر کیا کچھ چل رہا تھا اس پر ہم نے گفتگو کرنے کی کوشش کی اور رفتہ رفتہ تین فیز جو ہے وہ چناؤں کے مکمل ہو گئے ہیں یعنی آدھے ہندوستان کی طرف سے ووٹنگ کا عمل جو ہے وہ مکمل ہو گیا ہے انہوں نے اپنی ووٹ پرچی کا استعمال کیا ہے ای وی ایمز تک وہ چلے گئے ہیں اور آج چوتھے مرحلے کے چناؤ ہو رہے ہیں پورے ملک کے اندر آج چوتھے مرحلے کے تحت چناؤ ہو رہے ہیں اور چوتھے مرحلے کے تحت تقریباً 51 کانسٹیچوئنسیز کے اندر حلقے انتخاب کے اندر جو ہے وہ چناؤ ہو رہے ہیں اور ان میں سب سے بڑی بات جو ہے کچھ اہم ترین سیٹیں بھی ہیں جہاں پر یہ چناؤ ہو رہے ہیں اور بڑے لیڈروں کی قسمت جو ہے وہ آج ای وی ایم میں قید ہو جائے گی آج چوتھے مرحلے کے تحت 9 ریاستوں کے اندر چناوی دنگل جاری ہے اور 72 لوک سبھا سیٹوں پر چناؤ ہو رہے ہیں اور ان چناؤں کے نتائج جو ہے وہ 23 مئی کو سامنے آئیں گے جی ہاں ناظرین 23 مئی کو سب کی دھڑکنیں تیز ہوں گی کیونکہ صبح 7 بجے سے کاؤنٹنگ کا عمل شروع ہوگا اور 9 بجے تک رجحانات آنے کا سلسلہ جو ہے وہ تیز ہو جائے گا اور پھر پورے دن 23 تاریخ کو ہم آپ کو اس دن بھی اپ ڈیٹ کریں گے کہ کیا کچھ ہو رہا ہے لیکن فٹافٹ سے پہلے ذرا چوتھے مرحلے کی پولنگ کی ہم بات کریں جو آج لگاتار جاری ہے صبح سے 72 لوک سبھا سیٹوں کے اندر چناؤ جاری ہے اور 9 ریاستوں کے اندر آج چناؤ ہو رہے ہیں اگر آج کی ہم بات کریں تو سب سے بڑا چنک جو ہے وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کا ہے تقریباً 56 سیٹس کو دوبارہ لینے کی کوشش میں بھارتیہ جنتا پارٹی ہے کیونکہ 2014 کے جب چناؤں کو دیکھتے ہیں اور ان کو ان ریاستوں کے ساتھ موازنہ کرتے ہیں تو تقریباً جو سیٹوں کا توازن تھا 56 سیٹیں جو تھی وہ بی جے پی کے پاس ہے اور کوشش بی جے پی کرے گی کہ وہ زیادہ سے زیادہ ان سیٹوں کو اپنے پاس لینے میں کامیاب ہو سکے آج کی اگر ہم بات کریں تو دوسرے درجے پھر کانگریس بھی میدان کے اندر ترمول کانگریس میدان کے اندر بیجو جنتا دل جو ہے وہ میدان کے اندر ہے اور کانگریس کے لیے کرو یا ورو والا معاملہ بنا ہوا ہے کیونکہ 2 سیٹیں ان کے پاس 2014 میں تھی آج کیا کچھ ہوگا وہ لوگوں کا موڈ دیکھنے کے بعد پتا لگیا ترمول کانگریس کے پاس 6 اور بیجو جنتا دل 6 سیٹیں لے کر جو تھے وہ آگے بڑھ رہے تھے لیکن یہ 2014 ہے اور آج 2019 کے چناؤ جو ہے وہ چل رہے ہیں اس میں کیا ہوگا کہنا ابھی مشکل ہے مہاراشٹرا کے اندر 17 سیٹوں پر چناؤ ہو رہا ہے راجستھان کے اندر 13 سیٹوں پر چناؤ ہو رہا ہے اتر پردیش میں 8 اور ویسٹ بنگال میں 6 مدھیہ پردیش اور اڑیسہ میں 5 بہار میں 3 جھارکھنڈ اور اننت ناگ میں بھی آج چناؤ ہو رہا ہے جی ہاں ناظرین اننت ناگ کو آپ لگاتار پچھلے کئی دنوں سے سن رہے ہیں جب بھی مرحلہ آتا ہے تو اننت ناگ کا نام آتا ہے دراصل ایک ہی لوک سبھا سیٹ ہے جس کا نام اننت ناگ ہے لیکن پورے ملک میں صرف اننت ناگ لوک سبھا سیٹ ایسی سیٹ ہے جس کو مرحلہ وار طریقوں پر ووٹنگ کے دائرے میں لایا گیا یعنی فیز وائز طریقوں سے ووٹ ڈالے جا رہے ہیں پہلے فیز میں ہم نے دیکھا کہ اننت ناگ ڈسٹرکٹ کے اندر ووٹ پڑے اور آج وہاں کلگام کے اندر ووٹ ڈالے جو جا رہے ہیں اس پر ہم تفصیل کے ساتھ ضرور بات کریں گے لیکن آج کے چہروں کی اگر میں بات کروں گریراج سنگھ مرکزی وزیر ان کی قسمت کا داؤ جو ہے قسمت کا جو ہے آج فیصلہ لوگ سنانے جا رہے ہیں گریراج سنگھ کے ساتھ ساتھ مرکزی وزیر سبھاش برمی جو وزیر مملکت دفاع رہے ہیں ان کا بھی آج فیصلہ جو ہے وہ ای وی ایمز میں قید ہوگا ایس ایس آلووالیا ایسے ہیں جن کا فیصلہ آج ہونا ہے بابو سپریو بھارتیہ جنتا پارٹی کے سلمان خورشید کانگریس کے ساتھ ادھیر رنجن چودھری کانگریس کے اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں گے
कन्हैया कुमार सीपीआई के कैंडिडेट है जिसने पूरे मुल्क के अंदर धूम मचाई है, बेगूसराय से चुनाव लड़ रहे हैं, वो भी आज चुनावी दंगल में उनका भी फैसला जो है वो लोग सुनाएंगे। भाई जयंती पांडे और उर्मिला मातोंडकर कांग्रेस, डिंपल यादव समाजवादी पार्टी और सुब्रतजीत रॉय टीएमसी और मिलिंद देवरा कांग्रेस के ऐसे नाम सामने आ रहे हैं जिनका इलेक्शन के अंदर आज लोग अपने फैसला जो है वो सुनाएंगे। इलेक्शन कमीशन ने कुल मिलाकर 1.40 लाख यानी 1,40,000 पोलिंग स्टेशन जो है वो इन 9 रियासतों के अंदर बनाए गए हैं और अरेंजमेंट्स फुल प्रूफ जो है वो किए गए हैं। जोधपुर जो है वो सबसे ज्यादा इन दिनों चर्चा के अंदर है, सबसे ज्यादा इस पर बहस हो रही है। कांग्रेस के अशोक गहलोत ने बड़ी कैंपेन की है अपने बेटे विभव के लिए और देखना होगा कि उनके सामने गजेंद्र सिंह शेखावत जो है वो मरकजी वजीर है, कौन वहां पर टिकता है। राजस्थान जहां पर कांग्रेस तो सरकार के अंदर है लेकिन बीजेपी भी किसी से कम नहीं है, वहां पर 2014 के अंदर जो कुछ हुआ था वो किसी से छुपा नहीं है और आज एक बार फिर वहां पर वोट डाले जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश इसलिए अहम है क्योंकि वहां पर एक तरफ से महागठबंधन 2-4 पार्टियों का जिनमें समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी सरफहरिस्त है और कुछ और पार्टियां जो है वो मैदान के अंदर है और कांग्रेस ने अपने कैंडिडेट उतारे हैं और कांग्रेस की स्ट्रेटजी ये रही है कि किसी न किसी तरीके से बीजेपी के कैंडिडेट्स के वोट को काटा जाए। वहां पर भी दंगल जो है वो देखने लायक है, इसलिए वहां पर सबकी नजरें जाए क्योंकि एक तरफ से बीजेपी है, दूसरी तरफ से कांग्रेस है और तीसरी तरफ से अलायंस पूरा खड़ा हुआ है। और कन्नौज सीट पर सबकी नजर इसलिए है क्योंकि मोदी वेव के बावजूद भी कन्नौज में समाजवादी पार्टी की जीत दर्ज हुई थी और वहां से मुलायम सिंह यादव जीत कर आए थे। इस बार क्या कुछ होगा वो अब नजरें उस पर रहेंगी। 2014 में भारतीय जनता पार्टी ने 12 सीटों पर जीत दर्ज की थी, 13 में से 12 सीटों पर जो थी वो जीत दर्ज की थी, तो स्ट्राइक रेट जो था वो 99% था। हमारे साथ ताबिश कमाल थोड़ी देर में जुड़ रहे हैं और भी कुछ और लोग जो है वो हमारे साथ जुड़ेंगे, उनसे हम बात करेंगे कि दिल्ली का दंगल किस तक। चलिए हमारे साथ ताबिश कमाल साहब फिलहाल उत्तर प्रदेश से ज्वाइन कर चुके हैं। ताबिश क्या कुछ सूरत हाल है, किस तरीके का दंगल है और मूड ऑफ द वोटर क्या है? बड़े बड़े कई नेताओं की साख दांव पर लगी हुई है। सलमान खुर्शीद कांग्रेस पार्टी से वोट कर चुके हैं, अपनी पत्नी लुईस खुर्शीद और अपने बेटे के साथ वोट कास्ट करने के लिए पहुंचे थे। बीजेपी के फायर ब्रांड नेता साक्षी महाराज अपना वोट कास्ट करने के लिए पहुंच चुके हैं, उनकी भी आज उन्नाव क्षेत्र उत्तर प्रदेश के उन्नाव से उनकी भी साख आज दांव पर लगी हुई। उत्तर प्रदेश में एक बड़ा चेहरा बीजेपी का साक्षी महाराज माने जाते हैं, उनके सामने कांग्रेस की अनु टंडन है, बड़ी प्रत्याशी मानी जाती है। गठबंधन की तरफ से लगातार त्रिकोणीय मुकाबला होने की वजह से एक रोचक मुकाबला उन्नाव में देखने के लिए मिल रहा है। फर्रुखाबाद से सलमान खुर्शीद सामने है और बहुत महत्वपूर्ण सीट रहेगी उत्तर प्रदेश में कन्नौज, जहां से पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव इस बार चुनाव लड़ रही है। हालांकि पिछली बार उन्हें बहुत मशक्कत से जीत हासिल हुई थी, मात्र 19,000 वोटों से वो जीत हासिल कर पाई थी, लेकिन यादवों का और समाजवादी पार्टी का गढ़ मानी जाने वाली कन्नौज सीट पर डिंपल का अच्छा खासा दबदबा दिखाई दे रहा है। अगर इससे आगे बढ़ते हैं तो मिश्रिक हरदोई जैसी महत्वपूर्ण सीटों पर जिन पर चुनाव होने हैं, जिन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सहित तमाम वरिष्ठ नेताओं ने रैलियां की हैं, आज बहुत रोचक मुकाबला है। 13 सीटों में चुनाव होने वाले हैं और 13 में से 11 सीटें बीजेपी के पास थी पिछली बार और 2 सीटें समाजवादी पार्टी के खाते में गई थी जो एक ही परिवार के पास गई थी, जिसमें डिंपल यादव एक महत्वपूर्ण चेहरा थी समाजवादी पार्टी का, चूंकि मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की पत्नी है। हालांकि उपचुनाव में समाजवादी पार्टी ने वहां से जीत हासिल भी की थी, तो देखा जाए तो बहुत महत्वपूर्ण चुनाव होगा। अगर पिछले हम प्रथम 3 चरणों की बात करते हैं, शुरुआती 3 चरणों की अगर हम बात करते हैं जिन पर चुनाव हुआ है, पहला, दूसरा, तीसरा चरण में अच्छी खासी वोटिंग परसेंटेज होने से अभी मतदाता कंफ्यूजन है। एक चीज बहुत महत्वपूर्ण है, देखिए उत्तर प्रदेश के अंदर एक अलायंस बना है जिसमें सपा, बसपा, लोक दल कहीं ना कहीं बहुत मजबूत टक्कर बीजेपी को देते हुए नजर आ रहा है। हालांकि 2014 में अशफाक साहब हमने देखा था कि 2014 का जो चुनाव हुआ था एक मोदी लहर थी, तो जो बीजेपी के प्रत्याशी तो बहुत संतुष्ट नजर आ रहे थे और अपनी जीत का बहुत दावा कर रहे थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भी उत्तर प्रदेश में अच्छी खासी जीत बीजेपी को दिखाई जा रही थी और बहुत ज्यादा चुनौती बीजेपी के प्रत्याशियों के पास दिखाई नहीं दे रही थी, लेकिन जैसे जैसे वक्त बदला है, हालांकि उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार है, बावजूद उसके कहीं ना कहीं मतदाता नाराज है, या यूं कहे कि जातीय समीकरण जो होता है, देखिए धार्मिक और जातीय समीकरण बहुत महत्वपूर्ण है, वो इफेक्ट करता हुआ नजर आ रहा है। उत्तर प्रदेश के अंदर
दलित मुस्लिम यादव जाट ये वोट बैंक कहीं ना कहीं एक साथ गठबंधन के साथ खड़ा हुआ है जिसका सीधा इंपैक्ट भारतीय जनता पार्टी पर पड़ रहा है और बीजेपी को एक कड़ी चुनौती मिल रही है। हालांकि कांग्रेस ने कई सीटों पर यहां पर एक चीज मैं रोकना चाहूंगा जरा, पहले मौसम के मिजाज की भी बात करेंगे। तरुण शर्मा भी हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं। मौसम का मिजाज पारा जो है वो लगातार बढ़ रहा है, गर्मी की शिद्दत जो है वो बहुत से इलाकों के अंदर और उन इलाकों के अंदर भी है जहां आज वोट भी डाले जा रहे हैं, तो क्या मैं ये मानूं कि उन सभी चीजों को देखते हुए सुबह सुबह ही हम पोलिंग स्टेशन के बाहर इस तरीके का नजारा देख रहे हैं? बिल्कुल, देखिए सुबह से ही पोलिंग स्टेशन पर काफी भीड़ थी, लोग अपना मतदान करने के लिए लगातार सुबह से ही पहुंच रहे हैं। हालांकि पहला आंकड़ा 9 बजे सरकारी जारी होगा जिसमें ये पता चलेगा कि कितना प्रतिशत मतदान हुआ है, लेकिन अगर हम जो हमारे संवाददाता है जो हमारे रिपोर्टर्स हैं लगातार अंदर मतदान पोलिंग स्टेशन पर अंदर जा रहे हैं और बाहर हमें खबरें पहुंचा रहे हैं, तो उसके हिसाब से अगर हम बात करें तो लगभग 9 से 10% तक मतदान अब तक हो चुका है। यानी शुरू के 2 घंटे में काफी अच्छी पोलिंग ये मानी जाती है, अगर शुरू के 2 घंटे में 10% तक मतदान आ जाता है तो काफी अच्छी पोलिंग मानी जाती है। और अशफाक साहब जैसा आपने कहा गर्मी का हकीकत में बहुत ज्यादा कहर है, अगर पूर्वांचल चुकी है उत्तर प्रदेश का पूर्वांचल इलाका अब शुरू हो चुका है, पश्चिम उत्तर प्रदेश में चुनाव खत्म हो चुके हैं, पूर्वांचल में अच्छी खासी गर्मी होती है, तो ऐसे में गर्मी में लोग सुबह से ही अपने घरों से निकल रहे हैं। लगातार हम अपने जो व्यूअर्स हैं उनको दिखा रहे हैं कि किस तरह से मतदान पर लंबी लंबी कतारें लगी हुई हैं और जितने लोग वहां पर मतदान करने के लिए पहुंच रहे हैं हर कोई मतदान के करके इस लोकतंत्र के इस महापर्व में हिस्सेदारी लेना चाहता है। हालांकि कई मतदाताओं से सीधा हम बात भी कर रहे हैं, संवाद कर रहे हैं, उनसे जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर आप जो मतदान कर रहे हैं आप क्या चाहते हैं और किस आधार पर आप मतदान कर रहे हैं, तो विकास एक बहुत महत्वपूर्ण एजेंडा है। हालांकि शुरुआती दौर की अगर बात करें शिवाक साहब, तो हमने देखा था कि जातीय और धार्मिक आधार बहुत महत्वपूर्ण रहा है, पश्चिम उत्तर प्रदेश में जातीय समीकरण बहुत महत्वपूर्ण रहा, धार्मिक और एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा पश्चिम उत्तर प्रदेश के साथ साथ उत्तर प्रदेश में है वो पलायन का मुद्दा है। पलायन हमने देखा मुजफ्फरनगर जब दंगे हुआ तो बहुत ज्यादा पलायन हुआ था, तो कई गांवों में हमने पलायन देखा, जो पलायन का जो मुद्दा है लोग अपने घर को छोड़कर दूसरी जगह चले जाते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा होता है। बेरोजगारी के साथ साथ पलायन बहुत बड़ा मुद्दा है उत्तर प्रदेश के अंदर। दोबारा आपके पास आऊंगा, हम जरा बीजेपी हेडक्वार्टर भी चलेंगे जहां से हमारे संवाददाता जो है वो ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन बड़ी बात ये कि मुंबई से भी जो रुझान आ रहे हैं, जिस तरीके का माहौल है, बड़े बड़े चेहरे जो है वो आपके टेलीविजन चैनल पर आप देख सकते हैं कि पूनम महाजन से लेकर फिल्मी दुनिया के बड़े छोटे लोग जो है वो सारे इस बार सुबह सुबह ही बाहर आ रहे हैं, वोट का इस्तेमाल कर रहे हैं, उस ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं जिससे मुल्क के अंदर एक हुकूमत बनेगी, क्योंकि 5 साल के अंदर क्या कुछ हम चाहते हैं, किस तरीके का सिस्टम चाहते हैं, उसके लिए वोट करना काफी जरूरी है। और सुबह से हम देख रहे हैं शशिकांत दास, ये देख लीजिए किस तरीके से अपने वोट करके बाहर आ रहे हैं और एनकरेज कर रहे हैं सबको कि आप भी बाहर आइए वोट कीजिए, ये दिखाकर कि उन्होंने अपने वोट का इस्तेमाल जो है वो किया है। बड़ी बात यह है कि मुंबई जहां पर कहा जा रहा है कि टाइम बड़ा लिमिटेड रहता है, लेकिन उस लिमिटेड टाइम में भी लोग बाहर आ रहे हैं, गर्मी की शिद्दत के बावजूद लोग जो है वो वोट कर रहे हैं, न सिर्फ बड़े बड़े नेता अभिनेता बल्कि वो सारे लोग वोटिंग के हिस्सेदार बन रहे हैं जिनका वोट आज है। फॉर्मर पुलिस कमिश्नर जूलिया रिबेरो भी आपके सामने हैं जो इस वक्त अपने वोट का इस्तेमाल कर चुके हैं, मुंबई के अंदर इन्होंने अपने वोट का थोड़ी देर पहले जो है वो इस्तेमाल किया है। कुछ इलाकों से वोटिंग मशीन्स ईवीएम मशीन्स की खराब होने की भी खबर है, लेकिन सीधे चलते हैं तरुण के पास, हमारे साथ इस वक्त बीजेपी हेडक्वार्टर से ज्वाइन किए हुए हैं। तरुण, अगर जिस तरीके से ताबिश कह रहे थे 2014 में एक बहुत बड़ी लहर थी और उस लहर के बीच कुछ ऐसे नाम भी थे जिन्हें कोई जानता भी नहीं था, लेकिन लहर में वो भी कामयाब हुए हैं, इस बार 5 साल के बाद जब दोबारा बीजेपी मैदान के अंदर है तो वो लहर थोड़ा सा कम तो जरूर है, एंटी इनकंपेंसी का भी फैक्टर है, लेकिन जिस तरीके से लोग बाहर आ रहे हैं वोट कर रहे हैं, चौथे मरहले के पहले 1 घंटे की अगर मैं बात करूं तो रुझान काफी बेहतर है, लोगों का रेस्पॉन्स काफी बेहतर है, बीजेपी खेमे की क्या कुछ खबर है, किस तरीके से वो आज के चरण को देख रहे हैं? चरण है ये बहुत ही महत्वपूर्ण बीजेपी के लिए खासतौर पर महत्वपूर्ण है। अगर पिछले बार 2017 की बात की जाए तो इन 71 में से 56 सीटों पर बीजेपी ने जो है जीत मिली थी, बाकी 16 जो सीटें थी उस पर 2 को कांग्रेस को मिली थी, जबकि जो शेष बची थी उनमें से 6 जो है जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं बीजेपी वगैरह और तृणमूल कांग्रेस उनके खाते में दी गई थी। बीजेपी की नजरें इस बार जो है राजस्थान और मध्य प्रदेश पर रहेगी, क्योंकि यहाँ की जो पिछले बार की अगर बात की जाए 54 सीटों में से बीजेपी को 52 पर जीत मिली थी। तो बीजेपी के लिए देखा जाए महत्वपूर्ण ये वाला जो चरण है चौथा चरण,
महत्वपूर्ण है और पार्टी लगातार जो है अपने इन पर दाव अपने पुराने चेहरों पर खेला है। हालांकि कई चेहरे बदल भी गए हैं और कांग्रेस इसलिए अपने आप को यह मजबूत स्थिति में सोच रही है क्योंकि दोनों ही राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनी है। ये पूरे जो आज चरण हो रहे हैं, उत्तर प्रदेश की बात की जाए या फिर राजस्थान, मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल और जम्मू में भी एक सीट पर जो है चुनाव हो रहा है, तो उम्मीद यही जताई जा रही है कि बीजेपी पूरा अच्छा परफॉर्मेंस यहां पर दे सकती है। लेकिन कांग्रेस ने जिस तरीके से अपनी दो राज्यों में सरकार बनाई है तो वो भी इस बात को लेकर कॉन्फिडेंट है कि वो पहले के मुकाबले इस बार बेहतर स्थिति में है, क्योंकि ये पूरी की पूरी जो बेल्ट की अगर बात की जाए स्वाद जी, तो ये पूरी की पूरी हिंदी बेल्ट है। इसलिए यहाँ पर सुबह से ही आप देख रहे हैं जिस तरह हम लोग अपने दर्शकों को तस्वीरें दिखा रहे हैं कि लोग बाहर निकल रहे हैं, अनिल बात की जाए अंबानी की या फिर सेलिब्रिटीज की, वो बाहर निकल के अपना वोट डाल रहे हैं। क्योंकि मौसम की अगर बात की जाए तो फिर दिल्ली से ही मौसम का मिजाज तय होता है और मौसम का हेडक्वार्टर भी दिल्ली में ही है, तो धीरे धीरे आज का दिन बताया जा रहा है कि गर्मी और पारा और चढ़ेगा। तो ऐसे में लोग सुबह सुबह अपने घरों से बाहर निकले हैं और सीटों पर जो है मतदान करने के लिए पहुंचे हैं। और जो चुनाव आयोग से मुझे जानकारी मिली है कि कई जगह ईवीएम मशीन भी खराब पाई गई है और तकरीबन 7:45 बजे तक कई जगहों पर, यूपी की खासकर बात की जाए कन्नौज से और पश्चिम बंगाल की एक सीट पर जो है मतदान शुरू ही नहीं हो पाया है। हालांकि उसको लेकर लगातार अधिकारी उसकी जानकारी ले रहे हैं क्या कारण है क्या नहीं है, लेकिन ये जो चरण है क्योंकि हिंदी बेल्ट का ये पूरा चरण है और कई जो दिग्गज हैं उनकी किस्मत इस बार दांव पर है। अगर कांग्रेस से बात की जाए तो श्री प्रकाश जायसवाल जो कि केंद्रीय मंत्री होते थे, सलमान खुर्शीद हो गए और डिंपल यादव हैं जो कि अखिलेश यादव की पत्नी है, तो तमाम बड़े चेहरे और कुंभला माथुर जो कि मुंबई सीट से हैं। ठीक है, मैं यहाँ तरुण आपसे एक चीज जानना, चूंकि आप बीजेपी हेडक्वार्टर के अंदर है, हम लाइव तस्वीरें तो इस वक्त नहीं ले पा रहे हैं, थोड़ी देर में हम जरूर वो लेंगे। वो जो इलेक्शन वॉर रूम रहता है जहां पर काफी गहमा गहमी रहती है और फीडबैक लेने की कोशिश की जा रही है, आपने लास्ट टाइम भी जब कवर किया था तो वहां उस वॉर रूम के अंदर काफी गहमा गहमी थी, तो आज सुबह से ये जो 2 घंटे निकले हैं इसमें वॉर रूम की क्या स्थिति है और कांग्रेस हेडक्वार्टर में क्या कोई हलचल नजर आ रही है? देखिए, मैं बीजेपी दफ्तर के अंदर ही मौजूद हूँ लेकिन अभी कोई बड़ा नेता यहाँ पर मौजूद नहीं है। वॉर रूम की बात की जाए तो उसे फिलहाल अभी बंद रखा गया है क्योंकि जो उनके जो लोग हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं, मीडिया को वहाँ पे जाने की इजाजत नहीं मिली है। कांग्रेस दफ्तर की बात की जाए तो कांग्रेस में भी क्योंकि तमाम जो बड़े नेता है वो अभी तक यहाँ नहीं पहुंचे हैं, बीजेपी में भी कुछ इसी तरह का आलम देखने को मिल रहा है। अभी पार्टी ऑफिसर सुबह सुबह का समय अगर पिछली बार बात की जाए तो बीजेपी दफ्तर में काफी गहमा गहमी थी क्योंकि आज जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उन्हें जो है वेस्ट बंगाल में 2 रैलियां करनी है, उसके अलावा एक रैली वो उड़ीसा में करेंगे, साथ ही साथ पार्टी के जो अध्यक्ष अमित शाह वो उत्तर प्रदेश में अपनी 4 जनसभाओं को संबोधित करेंगे क्योंकि 4th चरण के बाद जो 5वें चरण का मतदान है उन्हीं सीटों पर जो है बीजेपी की नजरें हैं। तो क्योंकि पार्टी अध्यक्ष और प्रधानमंत्री मोदी दोनों दिल्ली में नहीं है, बाहर दौरे पर रहेंगे, तो इस कारण अभी पार्टी जो दफ्तर है वो अभी जो मैं देख पा रहा हूँ खाली सूना सूना सा दिख रहा है, लेकिन उम्मीद है कि कुछ देर बाद जब वॉर रूम दिखेगा तो वहां पर जाने की इजाजत मिलेगी। तो लगातार क्योंकि 4th चरण का चुनाव है और लगातार मतदान भी जारी है और चुटपुट खबरें भी आ रही हैं और अभी तक वोट प्रतिशत की बात की जाए तो कई जगहों से बहुत शुक्रिया तरुण शर्मा हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपडेट करने के लिए, और ताबिश कमाल आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ ज्वाइन करने के लिए। बात पूरे मुल्क की हो रही है जहां पर 4th मरहले के तहत आज 9 रियासतों के अंदर वोटिंग का अमल जारी है। वसुंधरा राजे थोड़ी देर पहले अपने वोट का इस्तेमाल कर चुकी है, तस्वीरें आपके सामने, और किस तरीके से सुबह सुबह ही लंबी लाइनों में लोग बाहर हैं, क्या कुछ कह रहे हैं जरा पहले सुन रहे हैं। उसको बंद कर दिया तो ये पिछली गवर्नमेंट ने राजस्थान भर के लिए किया, जोधपुर को स्मार्ट सिटी नहीं देना, स्मार्ट सिटी एक मामूली बात थी जो पूरे कंट्री में करीब 200 जगह चिन्हित की गई थी, राजस्थान में सब शहर कर दिया कि जोधपुर छोड़ दिया गया, तो क्या कारण है? आज जोधपुर वाले खाली सवाल ये नहीं कि जोधपुर ने स्मार्ट सिटी को समृद्ध नहीं किया, सवाल ये कि हमारी बेइज्जती की गई उस एक बड़े शहर को जो जयपुर के बाद सबसे बड़ा शहर जोधपुर है उस सिटी को आपने समृद्ध नहीं किया, इसके मायने क्या है? इसके मायने हमने समझा हमारी इंसल्ट कर रहे हैं लोग, जानबूझ के यहाँ के मुख्यमंत्री था इसलिए से कुछ कर रहे हैं लोग। वैभव जी आपसे सवाल, हम जब जनता से बात कर रहे थे कह रहे थे कि जो है वो हमारे लाडले हैं, आप किस तरह से जो जनता का दिल जीत पाएंगे जोधपुर से? नहीं बिल्कुल, जनता के सुख दुख में साथ रहूंगा, जनता के हमेशा मान सम्मान का ध्यान रखूंगा, यहाँ पे
जोधपुर के विकास की बात करूंगा, यही है एजेंडा। अशोक गहलोत और उनके बेटे, जिस तरीके से मैंने पहले ही कहा कि यह भी एक हॉट सीट है, और किस तरीके से उनका इल्जाम है कि सरकार ने जब स्मार्ट सिटीज बनाने का वादा किया था तो जानबूझकर इस इलाके को छोड़ा गया जो राजस्थान का सबसे बड़ा इलाका माना जाता है। तो कुल मिलाकर चुनाव जो है वो काफी शबाब पर है, सर्दियां गर्मी के बावजूद भी लोग जो है वो बाहर आ रहे हैं, वोट कर रहे हैं। जरा फटाफट से अब हम अपनी रियासत की